ये देखिए एक इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा, जो काफ़ी ज़बरदस्त कोबरा है। यहाँ को हुड देखिए, काफ़ी तगड़ा हुड है। ये जितने पुराने होते चले जाते हैं इनका ऐसा ही होता है। ये दूध की डेयरी के अंदर बैठो, कांटे के नीचे। भाई मुझसे दुश्मनी है का? खाने यहाँ तक खुलते गिरो। पहले हम पहुँचवाया करें तो शाम पर मुसटिया साफ साफ निशान मुसटिया